क्या आप या आपके घर में कोई जोर से खराटे लेता है तो आप ये 3 योगासन करें, आपके जीवन में बहुत ही बदलाव आ जाए। पहला अभ्यास करेंगे सिंहासन, जिसमें हम अपनी जीभ को बाहर निकालेंगे और हा की आवाज़ निकालेंगे। दूसरा उष्ट्रासन, यह आसन करने से हमारी श्वास नली खुलती है और खराटे कम होते हैं। तीसरा अनुलोम विलोम यानी प्राणायाम, जिससे हमारे नाक के रास्ते जो होते हैं वो साफ होते हैं और इससे भी हमारे खराटे कम हो जाते हैं। तो इस अभ्यास को आप रोज 10 मिनट करें और खुद फर्क महसूस करें, और ऐसे ही टिप्स के लिए हमें फॉलो करें। बाय बाय।